हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लेट्स स्टार्ट रनिंग। तो आज हम ऐसी टैबलेट के बारे में बात करेंगे जिसका काम है रनिंग में एलर्जीज में। तो उसका नाम है मोंटेरासिल। मोंटेरासिल सबसे पहले हम इसकी एमजी देखेंगे, उसके बाद इसकी यूज के बारे में देखेंगे। तो मल्टीपास ओलिगोसिलिन में मोंटेरासिल में लिगोसिलिन 5 एमजी में और जो मल्टीपास है वो 10 एमजी में। लिगोसिलिन ऐसे हमें मार्केट में देखने को मिल जाती है और मल्टीपास भी, लेकिन हम इसको कॉम्बिनेशन में यूज करते हैं क्योंकि इसका बेनिफिट ज़्यादा होता है। लिगोसिलिन जो है एंटी एलर्जिक है, ये ब्लॉक करता है केमिकल एसेंस हिस्टामिन को, हिस्टामिन इज रिस्पांसिबल फॉर द रनिंग नोज। अगर किसी को जुकाम है, रनिंग नोज है, तो उसमें लिगोसिलिन देते हैं। और अगर हम इसमें मल्टीपास की बात करें तो मल्टीपास क्या करता है, इन्फ्लेमेशन को कम करता है। इन्फ्लेमेशन की काफी स्वेलिंग होती है, अगर किसी को स्वेलिंग है तो हम उसमें मल्टीपास दे सकते हैं, लेकिन हर पेशेंट की जो है हमें हिस्ट्री देखनी पड़ती है कि वो पहले कौन सी मेडिसिन लेगा था, इस मल्टीपास के साथ कोई ऐसी मेडिसिन जिसका उसकी बॉडी पे एडवर्स इफेक्ट होगा, तो उसको प्रेस्क्राइब नहीं करेंगे। तो ऑलवेज अगर आप कभी भी कोई मेडिसिन लेते हो तो आपको डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ही लेनी है। अब हम बात करते हैं मोंटेरासिल जो है वो ये किस चीज़ में हेल्पफुल है। तो एक मोंटेरासिल जो है वो एक टैबलेट की फॉर्म में आती है, कैप्सूल में आती है। मोंटेरासिल टैबलेट की फॉर्म में आती है, यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ स्नीजिंग एंड रनिंग नोज। मेनली जो है स्नीजिंग और रनिंग नोज में ये यूजफुल होती है। और एलर्जीज में हे फीवर एंड एलर्जी स्किन कंडीशन, तो मैं मेन यूज करता हूं एलर्जी स्किन कंडीशन में। अगर डोज की बात करें तो 1 टैबलेट एचएस में जाती है। एचएस का मतलब होता है नाइट। अगर कोई बोले कि एचएस का ओडी बीडी, इसका नहीं आता। ओडी मतलब वन से बीडी मतलब ट्वाइस, ऐसे ही एचएस का मतलब होता है रात में।